में रहे थे आज नहीं आज बहुत ठंडा हो। अरे पनिया में गर्म पानी मिला दो बाबू। अरे पिछल के समर में तो नहीं लिया। मैं चुपचाप जाके। बाप रे बाप बहुत ठंडा। अरे ना के हमारा राजा बेटा हीरो बन जीते की। अच्छा ठीक है मैं जा बैठ जाओ ऊपर से तू पनिया दे देना हाल में जल्दी जल्दी मारो आके बैठ टेबल पर। अरे बाप रे बाप बहुत ठंडा। 1 2 आगे बैठ उतना दूर बैठ रहे 3। अरे बाप रे बाप पनिया की हवा से भी ठंडा लग रहा है। कुछ करिए आग उग जला है। अरे बाप रे बाप ठंडा एकदम बाहर में नहाना है एकदम बाहर में जाकर आग बैठ जाना है। 14 15 कितना पानी पड़ना कि कुछ भी बिना नहीं ले। अरे भोग ले की 20। अब हमारा राजा बेटा हीरो बन जीता है। सही में। अरे हां रे बाबू हमार नहा के चौकिया पर रख लो कपड़ा पहन लिया। अच्छा ठीक हो हर हर महादेव और ओने होके ना होए नहा के कपड़ा धोए ले जा। अरे बाप रे बाप हे प्रभु नहाने का हिम्मत दीजिए। अरे लग रहा जी तो यहाँ बहुत ठंडा नहीं हो नहा ना चुपचाप नहाइए लगे। अरे बाप रे बाप एकदम ठंडा से कटकटा लगे जा मारते हैं हमरा। अरे बाप रे बाप आंखें बंद करके नहाइए आंखें बंद करके। ए भगवान अरे साला बहुत ठंडा। सुनो मम्मी पैर धो ली पूरा नहाना है तो राजा। मैं तो पूरा डूब गया जाइयो। बहुत ठंडा मजाक लो मजाक लो बहुत लो। अरे बहुत अच्छा अरे नोट कर ले पनिया एलर्जी कर ले। अरे बाप रे पूरा दुनिया के धूल ज्यादा एलर्जी करे तो पनिया एलर्जी करे रे बोका तने।